दोस्तों, क्या होगा जब बहुत सारी किलो पर किसी इंसान को लेटाकर रोड रोलर को चढ़ाया जाए। दरअसल ये एक्सपेरिमेंट इंडिया के फेमस यूट्यूबर क्रेजी एक्सवाइजेड चैनल वालों ने किया है। अब इन किलो पर किसी आदमी को लेटाने से पहले एक तरबूज और एक खरबूज भाई साहब को पटक कर देखते हैं रोड रोलर इनका क्या बनाता है। तब तक रोड रोलर को स्टार्ट किया जाता है। चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अब आप इन तरबूज और खरबूज की हालत देखकर बता सकते हैं कि रोड रोलर इन किसी आदमी का क्या बनाएगा।